हमारी छींक की रफ्तार 140 किलोमीटर प्रति घंटा होती है और हमारी खांसी की 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार है। तो आप अगर बीमार हैं और किसी व्यक्ति के सामने छींकते या खांसते हैं तो आपका इन्फेक्शन किसी दूसरे व्यक्ति को भी हो सकता है। इसलिए हमें खांसते या छींकते समय अपने मुंह को कवर करना चाहिए, जो कि एक गुड हैबिट भी है। इसी से जुड़ा हुआ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, आपने लोगों को छींकने के बाद भगवान को धन्यवाद करते हुए देखा होगा। इसका रीज़न ये है कि जब हम छींकते हैं तो उतने समय के लिए हमारा हार्ट ब्लड को पंप करना बंद कर देता है, यानी कि एक तरह से छींकते समय हमारा दिल काम करना बंद कर देता है। तो छींकते समय हमेशा अपने मुंह को कवर करें और भगवान को थैंक यू तो बोलना बिल्कुल ना भूलें।